तो देखो गाइस शाम शाम में ये भाई आ गए थे, इसका क्या था काम बदलना था। देखो भाई काम पे गिरा लिए, गाड़ी से गिर गया। गाड़ी से गिर गया। देखो अभी तो ये बच्चा है तभी गाड़ी चलाने लग गया ये। कितने का डिस्प्ले का रेट इसका? भैया ये आपको 1900 लगेगा, 1800 में डाल के दूंगा। ठीक है। ठीक है डाल दो। डाल। ठीक है भैया।